Bosch ब्रांड का रेफ्रिजरेटर है एंड इट इज आई थिंक 559 लीटर्स, सो इट्स क्वाइट ह्यूज। बहुत सिंपल इसकी सेटिंग्स है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। आप यहाँ से इसका मोड बदल सकते हो। अगर आप कहीं छुट्टी पे जा रहे हो तो आप इसको लॉक भी करके जा सकते हो। तो वो भैया ने बताया था कि कुछ टाइम बाद वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा, कुछ दिनों के लिए, जितना आप सब फीड कर सकते हो इसमें। एंड अंदर से इट्स वेरी वेरी स्पेशियस। मतलब अभी तो हम कच्चा पक्का सामान इसमें रख रहे हैं क्योंकि पूरा किचन तो एक्चुअली नीचे ही है, तो जो चीजें हमें जरूरत पड़ती है सिर्फ वो हमने ऊपर रखा हुआ है। बट इट्स वेरी वेरी स्पेशियस, बहुत हर चीज की अच्छी खासी जगह है। और यहाँ पे भी देखिए, ये इसका फ्रीजर सेक्शन है, वो भी बहुत ज्यादा ह्यूज है।